अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू माय चैनल महक्स होम रेमेडीज़। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आजकल मौसम बदल रहा है, सुबह में गर्मी और रात को ठंड हो जाती है। ऐसे मौसम में गले में ख़राश बहुत आम हो जाती है और वायरल इन्फेक्शंस फैल जाते हैं। गले में ख़राश और खांसी नज़ले की वजह से समटाइम्स बुखार भी हो जाता है और आजकल के मौसम में ही टॉन्सिल्स और मम्स भी हो जाते हैं। सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये होती है कि ये एक दूसरे से आसानी लग जाते हैं। किसी एक को घर में हो तो पूरा घर बीमार हो जाता है। लिहाजा इस मौसम में हम गले की ख़राश, खांसी, नज़ला और ज़ुकाम को किस तरह से ख़त्म कर सकते हैं और वायरल इन्फेक्शन से कैसे दूर रहा जा सकता है, आज की वीडियो में हम जानेंगे। इस रेमेडी को बनाना बेहद आसान है। पहले आपको चाहिए 1 चम्मच अजवाइन आप ले लें, जो बआसानी मिल जाती है, जिसको कैरम सीड्स भी कहते हैं। इसके बाद आपने 1 गिलास पानी लेना है। अजवाइन को पानी में 1 गिलास पानी में अच्छे तरीके से उबाल लें। जब उबल जाए तो चूल्हा बंद कर दें और पानी को छान लें। अब इस गर्म पानी से आपको गरारे करने हैं, यानी गॉगल्स करने हैं, सुबह और शाम, दिन में 2 दफ़ा ज़रूर करें। इंशाल्लाह 2 दिनों में ही आपको वाज़ेह फ़र्क महसूस होगा। आपका गला बिल्कुल ठीक होने लगेगा। ज़ुकाम, खांसी और गले की ख़राश ख़त्म हो जाएगी और आपकी तबीयत बिल्कुल ठीक हो जाएगी बग़ैर किसी मेडिसिन के। ज़रूर रेमेडी ट्राई कीजिएगा, बेहद मुफीद है। उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो लाइक और शेयर ज़रूर करें। मज़ीद मालूमात के लिए प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करें। अपना बहुत ख़याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।